ये देखिए, ये हमारी रेलगाड़ी है, तक तक करके चल रही है। इसके साथ हमारे स्विमिंग पूल है, जिसमें हम लोग सारे खिलौने इसमें स्विंग। अस्सलामुअलैकुम। ये देखिए, हम लोग बाजार से बहुत ज़्यादा खिलौने लाए हैं और हम लोग इसको जी भर के खेलेंगे और आज हमें बहुत मज़ा आने वाला है। ये है हमारा लोड और हम लोग इसके साथ बहुत खेलेंगे। इस पर हम लोग गाड़ियाँ चलाएंगे और ये हमारी कैट्स हैं और वो हमारा डॉक्टर का सेट है और बहुत सारे एनिमल्स हैं, शेर, टाइगर, ये बहुत सारे एनिमल्स हैं और खुशनाम और लिस्टीन और जशाल हमारे साथ खेलेंगे। बहुत मज़ा आएगा। गाइस ये हमारी पहली वीडियो है। अगर इसमें हमसे कोई गलती हो गई हो और बहुत सारी गलती हुई भी होगी तो हम एडवांस में आपको सॉरी बोलते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपको अच्छे से अच्छा कंटेंट देंगे। ये खुशनाम की जू वैन है। सबों ने इसमें बहुत से जानवरों को इकट्ठा किया है, जिसमें शेर, चीता और दीगर जानवर लेकर आ रहे हैं उसको। आप देख रहे होंगे शेर और चीता दुनिया के गमों से बनियास इसमें सो रहा है खराटे देख। हमारे पास बहुत सारे नित नए खिलौने हैं, लेकिन उसको एक वीडियो में लाना बहुत ही मुश्किल काम है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में सारे खिलौनों को एक तरफ आपके लिए लाएंगे। हम YouTube पे नए हैं, हमें प्लीज़ सपोर्ट करें। आप लोगों के लाइक और आप लोगों सब लाइक से हमारा हौसला बढ़ेगा।